हेलो फ्रेंड्स, आज आप देख रहे हैं मेरी फ्रिज की डीप क्लीनिंग। आप देख रहे हैं आज मैंने सारा फ्रिज अपना बाहर ओपन करके रखा हुआ है। सब सामान बाहर निकाल दिया, डाइनिंग टेबल पे रख दिया है। और अब पीछे से मैंने फ्रिज का स्विच ऑफ कर दिया है। इस टाइम पर क्लीनिंग के टाइम पे फ्रिज को पीछे से ऑफ कर देना चाहिए। आप ये देख रहे हैं मेरा छोटा सा फ्रिज। और अब बस ये मैंने पहले एक स्क्रबर पर अपना जो यूटेंसिल्स वॉश करने का जो लिक्विड सोप होता है, थोड़ा सा वो ले लिया है फ्रिज को क्लीन करने के लिए। पहले मैं सारे में वो थोड़ा सा लिक्विड सोप सब जगह पे लगा दूंगी अच्छे से, जिससे जो थोड़ा वो डस्ट है, जो थोड़ा सा साइड्स में थोड़ा सा डर्ट थी है, वो क्लीन हो जाए। क्योंकि आप डेली तो ये सारे ब्लॉक्स निकाल के क्लीन नहीं करते हैं, तो इसलिए साइड्स में थोड़ा सा डर्टी हो जाता है। आज मैंने सब कुछ बाहर निकाल दिया है। तब फिर बाद में मैंने क्लीन क्लॉथ लेके उसे अच्छे से दोबारा से क्लीन कर दिया, क्योंकि पहले मैंने लिक्विड सोप लगाया हुआ था। तो उसके बाद आपको एक क्लीन क्लॉथ लेके उसे क्लीन करना है। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने सब जगह पे अच्छे से क्लीन कर दिया, साइड के कॉर्नर्स वगैरह जहाँ पे हम डेली नहीं क्लीन करते हैं। एक बार मंथ में कर लीजिए, फिर आप पूरा मंथ आपका फ्रिज क्लीन रहता है। बस फिर आपको तो बस ऊपर ऊपर से क्लीन करना पड़ता है, डीप क्लीन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है फिर पूरे मंथ के लिए। अब आप देख रहे हैं जितना भी जो ये फ्रिज में से मैंने ब्लॉक्स निकाल रखे हैं, और ये नीचे का बड़ा वाला बॉक्स, इसे भी मैं पूरा एम्प्टी कर दूँगी। सब वॉश हो रखा है। आलू भी जैसे कि आप देख रहे हैं मैं पोटैटोस फ्रिज में रखती हूँ, जिससे वो ख़राब ना हो, क्योंकि गर्मी का टाइम है। गर्मी में पोटैटोस जल्दी ख़राब हो जाते हैं। मैं एक एक करके इन सबको क्लीन कर दूँगी। और इन पर कोई सर्फ बिल्कुल यूज़ करिएगा, बस सिर्फ जो आपका जो किचन का लिक्विड सोप होता है उसी से ही ये क्लीन हो जाते हैं। और ये बहुत आराम से क्लीन करने पड़ते हैं, क्योंकि सिंक में फिट होते नहीं हैं। और अब आप देख रहे हैं ये मैंने सारे क्लीन करके पीछे के आप फ्रिज के मैट्स भी मैंने क्लीन कर दिए हैं। और अब ये थोड़ी देर यहाँ से किचन में थोड़ी सी धूप आती है, और अभी नहीं मैं एक बार एक ड्राई क्लॉथ पर इन्हें जल्दी से सुखा दूँगी, जिससे कि मैं अपना फ्रिज फटाफट से सारा सेट कर सकूँ। क्योंकि अगर इन्हें ऐसे रख दूँगी तो बहुत देर लग जाएगी इन्हें सूखने में। और फ्रिज को आपको जैसा कि मैंने बताया कि फ्रिज मैंने बंद कर रखा है, सारा सामान भी डाइनिंग टेबल पे रखा है। तो मेरी कोशिश है बस इन्हें फटाफट से मैं एक क्लॉथ से सुखा के और फटाफट से अपना फ्रिज सेट करूँ। इसे बॉटल का कवर मैं क्लीन कर रही हूँ। ये काम मैं तब करती हूँ जब मेरा बाकी काम थोड़ा सा कम होता है, या जब किड्स सो रहे होते हैं। मैं एक एक करके सारा सामान ऑर्गेनाइज करके रख दूँगी। ये ड्राई फ्रूट्स, ये पोटैटो एंड सम फ्रूट्स, और ये पनीर, फ्रूट्स वगैरह मैंने सब कुछ अपना अरेंज कर दिया है फ्रिज में, जैसा कि आप देख रहे हैं। आप देखिए फ्रिज कितना अच्छा लग रहा है। सब कुछ ऑर्गेनाइज करके फ्रिज कितना क्लीन लग रहा है। ये मैंने सारे अपने मसाले फ्रिज के अंदर रखती हूँ, जिससे ये ख़राब ना हो, क्योंकि ये कभी कभी यूज़ होते हैं और बाहर रखने से सब ख़राब हो जाते हैं। जितने पैकेट वाले मसाले थे मैं फ्रिज में रखती हूँ। और आप जैसे कि देख रहे हैं मैंने जितने भी ये गणेश जी और ये मैग्नेट्स वाले जो कार्ड्स में आते हैं, या जो ये बच्चे लाते हैं, ये मैं सब फ्रिज पे लगा के रखती हूँ, कि जब भी कोई भी